अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, एक और वीडियो के साथ हाज़िर हैं आपकी खिदमत में। आल्टो गाड़ी आई है। इसमें कस्टमर का कहना ये है कि इसमें पिक भी नहीं है और इसकी एवरेज भी ओके नहीं है। तो हमने इसके लिए इनटेक खोला हुआ है, मैप सेंसर खोला हुआ है, प्लग खोले हुए हैं और थ्रॉटल बॉडी खोली हुई है। यह चीज़ हम वाश करेंगे। ये देखें, ये लोकेशन है इनटेक की। ये इंजेक्टर के बिल्कुल नीचे ये इनटेक की जगह है। ये देखें, ये प्लग खोले हुए हैं, कॉइल्स खोली हुई हैं। ये हर चीज़ वन बाय वन हम वाश करेंगे, फ्रेश करेंगे और सेट करके लगाएंगे। ये थ्रॉटल देखें, वाश हो गई, बिल्कुल ओके। ये मैप सेंसर है और इनटेक खोला हुआ है और ये सारी चीज़ें। अब मेरे कहने का मकसद ये है कि अब आपको मैं कोयले दिखाऊंगा। कोयलों में रस्ट आया हुआ है। वो उसकी वजह ये है कि जो बंदे गाड़ियां धुलवाते हैं, इंजन ना धुलवाया करें। उसके धुलवाने से ये होता है कि आपकी कोयल्स में रस्ट लग जाती है, जिसकी वजह से वो कोयल ख़राब हो जाती है। ये एयर फिल्टर है, इसको अच्छी तरह क्लीन करेंगे और लगाएंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कोयल्स। जो ये देखें, रस्ट लगी हुई है और ये डैम ख़राब हो सकती हैं। तो इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।